हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्दी टेस्टी बाइट्स। आज का मेरा सीक्रेट है हाउ टू बिल्ड अप इम्यूनिटी पावर टू फाइट अगेंस्ट कोरोना। ये है, मैंने काढ़ा बनाया है कुछ अपनी घर की सामग्री से। ये हम करते हैं 2 कप पानी लेते हैं हम 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 इलायची, 8-10 तुलसी के पत्ते, 1 इंच दालचीनी का, 8 से 10 काली मिर्च या ब्लैक पेपर, 4 लौंग। अगर आपके पास हो तो आप मुलेठी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम दरदरा कूट लेते हैं। अब आप देख सकते हो कि ये दरदरा सा कूट गया है। ये पानी गर्म हो गया है, हम इसमें डाल देते हैं तेज पत्ता, और ये जो सारा हमने दरदरा कूटा है ये हम डाल देते हैं। अब इसे हम बॉईल कर लेते हैं। जब ये एक खदक आ जाएगी तो हमें इसे स्लो कर देना है कि तब तक पकाना है, तब तक बॉईल करना है, तब तक कि ये 2 कप से 1 कप ना हो जाए। देख सकते हो ये अब हमारा काढ़ा आधा हो गया है। अब इसे हम छान लेते हैं। ये अब हो गया है काढ़ा रेडी। आप चाहे तो इसे गुड़ डाल के या 1 चम्मच शहद डाल के आप पी सकते हो सुबह और शाम। आप और मोर वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।